मैं आदि मोहन किचन से आप लोग का एक बार फिर से स्वागत है। आज मैं फिर आपके लिए बहुत ही टेस्टी और नई रेसिपी लेकर आई हूँ। आज हम बनाने वाले हैं दुर्गा पूजा स्पेशल भोग के लिए काले चने की सब्जी और पूरी। इसे हम दुर्गा पूजा में भोग के लिए बनाते हैं और बिना प्याज लहसुन के आज हम इसे बना के तैयार करेंगे, जिसे बनाना तो आसान है और खाने में भी सब्जी बहुत स्वादिष्ट लगती है, बहुत जल्दी बनकर तैयार हो जाती है। रेसिपी को ट्राई करें। रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन को दबाएं ताकि लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं काले चने की सब्जी और पूरी। काले चने की सब्जी बनाने के लिए मैंने लिया है ये 1 कटोरी काले वाले चने, जिसे कि 2 बार वॉश करके मैंने 6 से 7 घंटे के लिए सोक करके रख दिया था। और ये देखिए कितने अच्छे तरीके से चने हमारे भीग चुके हैं। चने का हम एक्स्ट्रा पानी सारा निकाल देंगे। ये हमने लिया है कुकर में हम डालेंगे ये चने। सभी चनों को मैंने कुकर में डाल दिया है। तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ पानी हम इतना डालेंगे जितने कि चने पानी के अंदर डूब जाए। बहुत ज़्यादा पानी हमें नहीं डालना है। 1 गिलास करीब पानी डाला है मैंने इसमें। आधा चम्मच मैं इसमें डाल रही हूँ नमक, जो कि चने हम बॉईल करेंगे तो चने के अंदर अच्छे से अंदर तक नमक चला जाए। कुकर का ढक्कन लगा के 1 सीटी लगा के चने को हम बॉईल करेंगे, क्योंकि हमने चने को भिगा के रखा था, इसलिए बहुत ज़्यादा सीटी हमें नहीं लगानी है, सिर्फ 1 सीटी ही लगाएंगे। चने हमारे जब तक बॉईल हो रहे हैं तब तक हम पूड़ी बनाने के लिए आटा लगा के तैयार करेंगे। ये मैंने लिया है एक मिक्सिंग बाउल, उसमें मैं डाल रही हूँ 1 कटोरी गेहूं का आटा। ये रेगुलर वाला गेहूं का आटा है। आधा चम्मच मैं इसमें डाल रही हूँ अजवाइन, बहुत अच्छा स्वाद आता है इससे पूड़ियों में। 1 चम्मच रिफाइंड ऑयल डालेंगे, जिसे मोमन भी कहते हैं। अच्छे से आटे के साथ में मिक्स करेंगे। मोमन को भी हमने आटे के साथ में अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो अब हम इसका आटा लगा के तैयार करेंगे। थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे और पूड़ी बनाने के लिए आपको थोड़ा टाइट आटा ही लगाना है। आटा हमने लगा के तैयार कर लिया है और ये देखिए इस तरीके के थोड़ा टाइट आटा ही हमें लगा के तैयार करना है पूड़ी बनाने के लिए। तो आटे को हम ढक के 10 मिनट रेस्ट पे रख देंगे और पहले हम सब्जी बना के तैयार करेंगे। चने भी हमारे बॉयल हो चुके हैं, कुकर हमारा ठंडा हो चुका है। तो चने को भी एक बार हम चेक कर लेंगे। और ये देखिए कितने अच्छे तरीके से चने हमारे बॉयल हो चुके हैं, एकदम अच्छे से मैश हो रहे हैं। तो अब हम इनकी सब्जी बनाएंगे। काले चने की सब्जी बनाने के लिए मैंने लिए हैं 2 टमाटर, उसकी प्यूरी बना के तैयार करिए। आप चाहें तो बारीक कट करके भी डाल सकते हैं। आज हम ये सब्जी को बिना प्याज लहसुन के बनाने वाले हैं, क्योंकि हम इसे दुर्गा पूजा के लिए बना रहे हैं। सब्जी बनाने के लिए मैं डाल रही कढ़ाई में 2 बड़े चम्मच तेल। हल्का गर्म होने देंगे तेल को। सब्जी में डालने के लिए हम मसाले तैयार कर लेंगे। आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, 1 चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच मैं इसमें डाल रही हूँ गरम मसाला। अगर आप इस तरीके से मसाले का घोल बना के सब्जी में डालते हैं तो मसाले आपके जलेंगे नहीं, क्योंकि हम बिना प्याज लहसुन की सब्जी बना रहे हैं। थोड़ा सा पानी डालेंगे और घोल तैयार करेंगे। मसाले भी हमारे एकदम तैयार है। तब हम सब्जी फ्राई करेंगे। तेल हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है। आधा चम्मच जीरा डालेंगे। 1 इंच मैंने लिया है अदरक, जिसे बारीक कट करके लिया है। आप चाहें तो ग्रेट करके भी डाल सकते हैं। 1 मैंने ली है ये हरी मिर्च, ये बिल्कुल भी तीखी नहीं होती है, मोटी वाली हरी मिर्च लिए रफली चॉप करके। आधा चम्मच मैं इसमें डाल रही हूँ सौंफ, बहुत अच्छा स्वाद आता है इससे चने की सब्ज़ी में। ये मैंने ली है 4 लौंग और 2 इलायची। मिर्ची अदरक भी हमारा अच्छे से भुन चुका है। तो अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी ये जो हमने मसाला बना के तैयार किया है घोल। और मसाला डालते समय गैस का फ्लेम आपको लो ही रखना है। अच्छे से मसाले को चला देंगे। अगर आप इस तरीके से घोल बना के मसाला डालते हैं तो आपके मसाले जलेंगे नहीं। 1 मिनट तक ऐसे ही मसालों को भून लेंगे हम। आधा चम्मच मैं इसमें डाल रही हूँ काले मिर्च पाउडर। बिना प्याज लहसुन के ही हम आज बहुत ही स्वादिष्ट और जल्दी बनकर तैयार हो जाने वाली सब्जी बनाएंगे। स्पेशली दुर्गा पूजा पे हम बिना प्याज लहसुन की सब्जियाँ ही बनाते हैं। तो इसे आप ट्राई ज़रूर करें एक बार। 1 मिनट हो गया है। मसाले को भी हमने लगातार चलाते हुए भून लिया है। तो मैं इसमें ऐड कर दूँगी ये जो मैंने 2 टमाटर की प्यूरी बना के तैयार करी है। टमाटर और मसाले को लगातार हम चलाते हुए भूनेंगे जब तक कि तेल अलग नहीं हो जाता मसाले में से। लगातार चलाते रहेंगे मसाले को भूनते समय। मसाला भी हमारा अच्छे से भून चुका है और मसाले ने ये देखिए तेल छोड़ना शुरू कर दिया है। तो अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी ये जो हमने बॉईल करके चने रखे हैं और अच्छे से मिक्स करेंगे मसाले के साथ में। चने को बॉईल करते समय जो उसमें पानी था वो भी मैंने इसमें थोड़ा सा डाला है। बहुत ज़्यादा नहीं डालना है पानी हमें, क्योंकि हम सूखे काले चने की सब्जी बना रहे हैं। 1 मिनट के लिए मसाले और चने को भी हम ऐसे ही लगातार चलाते हुए भून लेंगे। 1 मिनट हो गया है, वापस से चला देंगे सब्जी को। अब मैं इसमें डाल रही हूँ नमक। नमक हमने चने को बॉईल करते समय भी डाला था,
तो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालें। आधा चम्मच नमक डाल रही हूँ मैं इसमें। नमक भी सब्जी के साथ में अच्छे से मिक्स हो चुका है, तो अब हम सब्जी को 2 मिनट ढक के पका लेंगे। 2 मिनट हो गया है, वापस से सब्जी को एक बार चला देंगे। सब्जी को और ज़्यादा स्वादिष्ट बनाने के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ 2 चम्मच खट्टा दही। आप इसकी जगह पे चाहें तो अमचूर पाउडर का यूज़ भी कर सकते हैं। अच्छे से मिक्स कर देंगे दही को भी सब्जी के साथ में। सब्जी हमारी एकदम तैयार है, तो अब हम इसे सर्विंग बाउल में निकाल लेंगे। चने की सब्जी हमारी एकदम तैयार है, तब हम पूड़ी तल के तैयार करेंगे। 1 मिनट के लिए आटे को अच्छे से मसल लेंगे और इसकी एकदम छोटी छोटी बॉल्स बना के तैयार करेंगे। जितनी बड़ी हमें पूड़ियाँ बनानी है, सभी बॉल्स को मैंने बना के तैयार कर लिया है। तो इसमें से मैं लूँगी एक बॉल। चक्रे में हम लगा लेंगे थोड़ा सा तेल, जिससे कि पूड़ी हमारी चक्रे में चिपके ना। और जब तक हम पूड़ी बेल के तैयार कर रहे हैं, तेल भी हमने गर्म होने रख दिया है पूड़ी को तलने के लिए। मैं एकदम छोटे साइज़ की पूड़ियाँ बना रही हूँ, ये देखिए इस तरीके से। दूसरी पूड़ी भी ऐसे ही बेल लेंगे। तेल हमारा एकदम बराबर गर्म है और पूड़ी तलने के लिए तेल हमें एकदम अच्छा गर्म होना चाहिए। पूड़ी डालेंगे, पलटा देंगे पूड़ी को। हल्का गोल्डन कलर आने तक पूड़ियों को फ्राई करना है। ये देखिए कितने अच्छे तरीके से पूड़ी हमारी फ्राई हो चुकी है। निकाल लेंगे, वापस दूसरी पूड़ी डालेंगे। दुर्गा पूजा स्पेशल हमारी काले चने की सब्जी और पूरी सर्व करने के लिए तैयार है। नवरात्रि में हम कन्या भोज कराते हैं और उसमें काले चने की सब्जी सर्व करते हैं। तो आज मैंने बिना प्याज लहसुन के काले चने की सब्जी बना के तैयार करी है। रेसिपी को ट्राई करें। रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन को दबाएं ताकि लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो हम फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। थैंक यू फ्रेंड्स।